नमस्कार दोस्तों, मैं एडवोकेट प्रभु कुमार। क्या आपने बाइक गाड़ी पर इस प्रकार का सायरन अलार्म लगा रखा है? तो इसे आज ही हटा दे। ये सिर्फ किसी इमरजेंसी गाड़ी पे ही लगाया जा सकता है, जैसे कि पुलिस, आर्मी, एम्बुलेंस, फायर ब्रिगेड की गाड़ी पे। अगर इसे आप लगाते हो और ट्रैफिक पुलिस आपको पकड़ती है तो 3 महीने का जेल, आपका लाइसेंस रद्द और 10,000 का जुर्माना हो सकता है। तो इसे आज ही हटाएं। लीगल एडवाइस के लिए हमसे संपर्क